आप इजी होके बैठ जाए। मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप हैरान तो हो रही होंगी मेरी पेशकश पे। कौन सी पेशकश? फिलहाल तो अपनी गाड़ी में बैठा के आपकी अम्मी के घर ड्रॉप करने वाली। क्या हुआ? कुछ नहीं, मैं ये सोच रही थी राबे बज्जू को कहीं बुरा ना लगे मेरा यूं आपके साथ आना। उसे क्यों बुरा लगेगा? मैंने उसे इतनी इजाजत नहीं दी उसे कि मेरे कामों को पसंद या नापसंद कर सके। हाँ ये जरूर हो सकता है कि अगर फसी को पता चले तो शायद उसे बुरा लगे। लगता रहे, मुझे कोई पता नहीं। आप सोचती तो होंगी ये कि मैं राबिया के साथ बहुत ज्यादती करता हूँ। नहीं, आपका पर्सनल मामला है, मैं क्यों कुछ बोलूं? जानती हैं मैं, जिंदगी ने मुझे बहुत कुछ दिया है, लेकिन राबिया जैसी बीवी देके सब कुछ छीन लिया मुझसे। मेरे सारे ख्वाब हैं। किसी शायर ने बहुत खूब कहा है, होना तो वही है जो मुकद्दर में है, लेकिन मेरे ख्वाब मेरे ख्वाब। लगता है आप जिंदगी से काफी मायूस हैं। आपके ख्याल में नहीं होना चाहिए। मैं क्या कह सकती हूँ? पूछेंगी नहीं मेरे क्या ख्वाब हैं? ईमान, मुझे हमेशा से हसमुख खुश जिंदगी को एंजॉय करने वाली लड़की चाहिए थी। वो हंसे तो उसकी हंसी हर जगह बिखर जाए, वो बात करे तो दिल खामोशी से उसको सुनता रहे, वो सजे तो दिल बेसाख्ता कह उठे के कहां से आएगी तुम, इस दुनिया की तो नहीं लगती। वो मेरे साथ चले तो ऐसे लगे जैसे पूरी दुनिया मेरे कदमों में है। लेकिन लेकिन आपका ये लेकिन बड़ा मेहमानी है। राबिया को देखा नहीं आपने? जब पहली दफा देखा था ना मैंने आपको, मुझे राबिया बज्जू पर बहुत रश करा था, पर आपके साथ बहुत मिस फिट है, बहुत मिस मैच। आपके साथ तो किसी बहुत ही हसीन चंचल सी लड़की को होना चाहिए था। जैसे आप? ईमान, जब मैंने आपको पहली बार मंगनी के रोज देखा तो मुझे अपनी बदकिस्मती पे बहुत गुस्सा आया था। दानव भाई, कैसी बातें कर रहे हैं आप ये? जिंदगी ने वैसे बहुत बुरा खेल खेला हम दोनों के साथ। आपके साथ पसीनी जचता है, मेरे साथ राबिया। दोनों बहन भाई ना वैसे बहुत ही खुशकिस्मत है। कुछ दिन पहले तक मैं भी अपने आप को बहुत खुशकिस्मत समझती थी, मगर आपकी अम्मी ने झूठ बोल के मुझसे मेरा सब कुछ छीन लिया। I'm so sorry अम्मी के बिहाफ पे। अम्मी के दिल से इन दोनों बहन भाइयों की मोहब्बत खत्म ही नहीं होती है, और उसी सिलसिले में वो किसी के दिल से खेलने से भी गुरेज नहीं करती। शाम को पिक करने आ जाऊं आपको? नहीं, जरूरत नहीं, मैं खुद आ जाऊंगी।